रात 2:30 बजे एक सुनसान रेलवे स्टेशन, धीमी हवा की आवाज़, हल्की ट्रेन सीटी। रवि देर रात ट्रेन पकड़ने के लिए प्लेटफॉर्म थर्ड पर खड़ा था। स्टेशन सुनसान था, बस एक पुराना टिकट कलेक्टर बैठा था। तभी एक ट्रेन धीमी रफ्तार से आती है। कोई आवाज़ नहीं, कोई अनाउंसमेंट नहीं। रवि ट्रेन में चढ़ता है। हल्की ट्रेन की झटकों की आवाज़। ट्रेन एकदम खाली थी। सिर्फ एक अजीब आदमी कोने में बैठा था। उसकी आंखें सफ़ेद थीं। रवि ने डरते डरते पूछा, भाई ये ट्रेन कहाँ जा रही है? आदमी ने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें अपने गंतव्य तक पहुंचाने, हमेशा के लिए। रवि ने खिड़की से बाहर देखा। कोई ट्रैक ही नहीं था। ट्रेन हवा में दौड़ रही थी और अंधेरे में चीखों की आवाज़ें आ रही थीं। घबराकर उसने सीट के नीचे देखा। वहां उसकी खुद की लाश पड़ी थी। वो चीखना चाहता था, लेकिन उसकी आवाज़ गायब हो चुकी थी। प्लेटफॉर्म पर अगली सुबह रेलवे स्टेशन की आवाज़। सुबह रेलवे पुलिस को प्लेटफॉर्म थी ठान पर एक गिरा हुआ टिकट।